नमस्कार दोस्तों, ये एफ&डी का होम थिएटर है 2.1 जो कि ओल्ड मॉडल है। इसमें पेन ड्राइव या ब्लूटूथ सिस्टम नहीं है, ये ओनली ऑक्स पे चलता है ऑडियो इनपुट। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका साउंड बंद हो गया, पावर आता है लेकिन साउंड बंद है इसका। तो हम लोग इसको, ये SMPS वाला आता है इसमें, तो हम लोग इसमें अभी 12-0-12 का ट्रांसफार्मर डाल के इसको ऑन करेंगे। चलिए देखते हैं, इसको बताते हैं आपको कैसे लगता है। देखिए, इसका ये SMPS है जो, ये हम लोग इसको निकाल दिए। अभी इसकी जगह हम लोग ट्रांसफार्मर से पावर सप्लाई देंगे। इसमें एक छोटा और है, वो भी निकाल लेना है आपको, ये वाला। चलिए फिर हम लोग इसको 12-0-12 का, देखिए ये है 12-0-12 का। हम लोग इसको पावर सप्लाई इसमें देंगे। चलिए देखिए, ये पावर आउट, इसमें आउटपुट हो गया, ये इनपुट। ये 5408 का 2 डायोड लगेंगे हम लोग इसमें। ये देखिए, ये दोनों हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए, दोनों डायोड लगा दिए हमने। इसको अच्छे से सोल्डिंग कर देना है। चलिए, डायोड लगा दिए हमने दोनों। अभी ये आउटपुट जो है इसका ग्राउंड लगाएंगे पहले। ट्रांसफार्मर का आउटपुट है 12-0-12 का, ये ग्राउंड लगा दिए। ये 12, ये 12, ये हुआ 12-0-12। हम लोग इसमें SMPS की जगह हम लोग इसको ट्रांसफार्मर सेट कर देंगे इसमें, क्योंकि ये कॉम्बो आता है इसमें। SMPS वापस आपको सेट होगा नहीं दोबारा। चलिए देखते हैं। अभी ये हमने इसका पावर सप्लाई दे दिया है। अब इसको ऑन करके देखते हैं हम लोग। पहले इनपुट ऑडियो दीजिए। ये 2 स्पीकर है आउटपुट का। चलिए पावर इसको ऑन करते हैं। करो और फिर सर्च खत्म करो housing.com पे शॉर्टलिस्ट करके। housing.com पे सर्च खत्म करो, डाउनलोड नाउ। इम्यूनिटी के लिए हल्दी बेस्ट है ना। स्किन की, देखिए ये कंप्लीट और साउंड आ गया इसमें। तो इसी तरह हम लोग इस प्लेट को अलग से ये अंदर सेट कर देंगे अभी इसको। ये एफ&डी का ओल्ड मॉडल है। तो धन्यवाद दोस्तों आज के लिए।